अरे ये बुड्ढी भी ना मुझसे दिन रात काम करवाती रहती है। सुबह से काम करते करते शाम तक टाइम ऐसे ही निकल जाता है। अरे बुड्ढे क्या खुसुर फुसुर कर रहा है, जल्दी जल्दी से ये कूड़ा उठा। अरे यार चच्चा कहाँ रह गया, उनको चिट्ठी भेजता हूँ। अरे ये क्या, इधर तो राजू का चिट्ठी आ रहा है, मुझे पता था, रुको अभी बताती हूँ। ये लो। अबे ये क्या, ये उल्टा तो आकर मेरे पे ही गिरा। अबे बचाओ। अरे आज तो मैं इस राजू के बच्चे को छोड़ूंगी नहीं। अबे ये क्या, बुड्ढी तो बहुत गुस्से में लग रही है। चलो ये चली गई, मैं भी यहाँ से निकल लेता हूँ। अब चच्चा के पास चलता हूँ। अरे चच्चा यहाँ पर क्या कर रहे हो, जल्दी आओ, बुड्ढी आ रही है। आ जाओ जल्दी, मेरे इस जादुई दरवाजे में घुस जाओ। अरे ये दोनों कहाँ चले गए, ये तो एक टॉयलेट है, चलो यहाँ से। अरे ये क्या, लगता है बुड्ढी हमें देख गई। और आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, अगला पार्ट जल्दी ही आएगा।